अब हम लोग इसमें देखेंगे हर्ट साउंड। तो हर्ट साउंड में जनरली में आप देखिएगा कि हर्ट के अंदर में दो साउंड होता है। एक साउंड होता है लब, दूसरा साउंड होता है डब। तो बोलिएगा सर इसको सुनेंगे कैसे? इसके लिए हम लोग स्टेथोस्कोप का प्रयोग करते हैं। आप देखोगे डॉक्टर लोग स्टेथो रखते हैं, हम लोग स्टेथो रखते हैं, तो उसमें देखते हैं कि दो साउंड मिलता है, एक लब साउंड, दूसरा डब साउंड। तो ये जानना है यहाँ पे वो फर्स्ट साउंड क्या है, तो लब है, सेकेंड साउंड क्या है, डब है। अब हमको लोग को ये जानना है कि वो जो लब साउंड है और डब साउंड है वो किस बेसिस पे होता है। तो हम लोग देखें ड्यू टू क्लोजिंग ऑफ कास्पिड या एवी वाल्व। जितने भी कास्पिड वाल्व है, जो आप ट्राइकास्पिड, बाइकास्पिड, मिटल वाल्व पढ़ते हैं, उसी का जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको हम लोग बोलते हैं लब साउंड, ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ कास्पिड एंड एवी वाल्व। जो कि आप जानते हैं कि मैंने आपको बताया है बाइकास्पिड वाल्व, ट्राइकास्पिड वाल्व जिसको मिटल वाल्व बोलते हैं, तो उसके क्लोजिंग का जो साउंड होता है वो साउंड ही प्रोड्यूस होता है, इसको लब और डब साउंड बोलते हैं। और मेडिकल इमरजेंसी में इसका बहुत इम्पोर्टेंस है। अगर ये साउंड क्लियरेंस नहीं आता है तो हम लोग उसको देखते हैं कि ये इमरजेंसी कंडीशन में है। इसी साउंड के वजह से हम लोग ये भी देखते हैं कि इसको कार्डियक डिसऑर्डर क्या हो सकता है। क्योंकि ये जो लब और डब साउंड है, ये साउंड तो है, लेकिन ये साउंड बहुत सारे हमारे बॉडी का, स्पेशली हार्ट के, जो हार्ट का डिसऑर्डर हो सकता है, वो डिसऑर्डर का बहुत बड़ा इंडिकेशन है लब और डब साउंड। इसीलिए जो लब साउंड हम लोग देखते हैं ड्यू टू क्लोजिंग ऑफ कास्पिड एंड एवी वाल्व, जो आर्टिकुलर वाल्व है। तो दूसरा वेंट्रिकल सिस्टोल जो है वेंट्रिकल सिस्टोलिक साउंड है। ये एक प्रकार का वेंट्रिकल का जो सिस्टोल होता है, जो वेंट्रिकल आर्टियम आप पढ़े हैं, तो वेंट्रिकल का जो सिस्टोल है ये एक प्रकार का सिस्टोलिक है। और ये जो होता है थोड़ा लो पिच होता है। जब आप स्टेथो को जब आप लगाते हैं चेस्ट के पोजीशन में तो वो लो पिच होता है, लेकिन लॉन्ग ड्यूरेशन तक होता है। आप देखते हो केवाड़ी को खोलते होंगे, देखते हो केवाड़ी का थोड़ा लो पिच रहेगा, लेकिन लंबे ड्यूरेशन तक रहता है। तो इसलिए इसको लो पिच रहता है लेकिन लंबा ड्यूरेशन रहता है। लेकिन चूँकि ये हार्ट बीट का फर्स्ट साउंड इसको लब लिया जाता है, ये वेंट्रिकल सिस्टोल का सिस्टोलिक साउंड है, इसलिए इसको हम लोग लो पिच लेते हैं और लॉन्ग ड्यूरेशन तक लेते हैं। किसको? लब। अब इसके लिए हम लोग क्या है, लब और लॉन्ग ड्यूरेशन, एल फॉर लॉन्ग लो, एल फॉर लॉन्ग। तो हमको अगर कन्फ्यूजन होगा तो हम वो टर्म से भी देख सकते हैं कि एल फॉर लो, एल फॉर लॉन्ग। तो जो लब साउंड होता है ये लो पिच होता है और इसका लॉन्ग ड्यूरेशन रहता है। दूसरा हम लोग बोलेंगे सेकेंड जो हार्ट बीट साउंड है, जिसको डब बोलते हैं। ये होता है ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ सेमुलर वाल्व। हम आपको हार्ट में बताए होंगे तो शायद आपको याद होगा कि हार्ट के अंदर में हम लोग देखे थे, जब हार्ट के अंदर में देखते हैं तो बाइकास्पिड वाल्व है, ये ट्राइकास्पिड वाल्व है, यहाँ से निकलता था, जो आपको पल्मोनरी वेन के माध्यम से बनता था। इसको हम लोग सेमिनोलर वाल्व बोलते हैं। तो चूँकि ये सेमिनोलर वाल्व जो हम आपको बताए थे, ये ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ सेमिनोलर वाल्व, सेमिनोलर वाल्व का क्लोजिंग के वजह से जो डब साउंड आता है, और वेंट्रिकल डायस्टोल के वजह से होता है। ये सिस्टोल करता है, सिस्टोलिक के वजह से लब साउंड आता है, जबकि डायस्टोलिक जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल कर रहता है तो होता है डब साउंड। इसलिए डायस्टोल से आता है डब साउंड, इसलिए इसको याद रखें कि डब साउंड ड्यू टू द डायस्टोलिक साउंड है वो डब साउंड। यहाँ पे देखते हैं इसका हाई पिच होता है लेकिन शॉर्ट ड्यूरेशन तक होता है। जब आप स्टेथो से देखिएगा तो इसका हाई पिच होता है, आपको ज़्यादा अमाउंट में आपको आवाज़ आएगा, लेकिन शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए आएगा। ठीक है, तो इसीलिए हमने आपको एक हार्ट साउंड आपको स्पेशली बता दिया कि देयर आर टू साउंड इज क्रिएटेड बाय द हार्ट। देयर इज फर्स्ट इज द फर्स्ट साउंड, that is the love sound. Second is the dub sound.
फर्स्ट साउंड ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ कास्पिड एंड एवी वाल्व एंड सेकेंड पार्ट वेंट्रिकुलर सिस्टोलिक साउंड। थर्ड इसका आता है लो पिच एंड फोर्थ इज अ लॉन्ग ड्यूरेशन ड्यू टू द लव साउंड। दूसरा देखते हैं इसका सेकेंड साउंड जो है, जो डब साउंड है। ये डब साउंड ड्यू टू क्लोजिंग ऑफ सेमिनल वाल्व। और सेकेंड आता है वेंट्रिकुलर, जो कि डियास्टोल के वजह से होता है। थर्ड इसका देखते हैं हम लोग क्या है कि हाई पिच होता है। और फोर्थ इसका देखते हैं कि शॉर्ट ड्यूरेशन होता है। तो चूँकि हार्ट का जो साउंड है, इसलिए मैंने दोनों को डिफरेंस करके आपको बता दिया, ताकि कभी आपसे क्वेश्चन अगर डीप में पूछा जाए तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो लव साउंड होता है किसके वजह से हो सकता है। चूँकि मैंने लव साउंड बताया कि कास्पिड वाल्व का क्लोजिंग की वजह से होता है, साथ ही साथ क्लोजिंग होता है तो वहाँ पे वेंट्रिकुलर सिस्टोल करता है। और जो सेकेंड हार्ट साउंड है, जो जिसको हम डब बोलते हैं, वो ड्यू टू क्लोजिंग ऑफ सेमिनल वाल्व। और साथ ही साथ इसको बोलेंगे वेंट्रिकल का डायस्टोलिक साउंड है ये। साथ ही साथ इसका क्या होता है, हाई पिच होता है, जबकि इसका शॉर्ट ड्यूरेशन होता है। इसलिए शॉर्ट ड्यूरेशन का जो देखते हैं, इसमें हम लोग डब में देखते हैं। और मैंने आपको बताया कि ये दोनों साउंड हमारे हार्ट का बहुत सारा डिसऑर्डर, बहुत सारा हेल्दी कंडीशन को भी रिप्रेजेंट करता है। कि अगर आपका नॉर्मल लव साउंड आना चाहिए, जिस पोजीशन में, जिस फ्रीक्वेंसी में, जिस पिच में आ रहा है, तो हम लोग उसको नॉर्मल साउंड देते हैं। अगर नहीं आता है तो हम लोग इसमें डिसऑर्डर में भी हम लोग मेंशन करते हैं कि ये इसका S1 S2 ऐसा साउंड है, वो S1 S2 सही आ रहा है या नहीं आ रहा है, उसको हम लोग डायग्नोज करते हैं कि पैथोलॉजिकल कंडीशन डेवलप कर सकता है। आए दिन हम लोग क्लिनिक में ऐसा देखते हैं कि पेशेंट को ऐसा हो जाता है, स्पेशली इमरजेंसी केस को जहां हम लोग हैंडल करते हैं, वहाँ पे ये सब साउंड का बहुत ही वाइटल इम्पोर्टेंस होता है। जहाँ पे हम लोग इस चीज़ को देखते हैं कि ये जो हार्ट साउंड है किसके लिए इम्पोर्टेंस है, कहाँ पे इसको देखना है, क्यों, क्या ज़रूरी है, इसका क्या रिप्रेजेंटेशन है, इसके होने और न होने से क्या दिक्कत हो सकता है, इसका अत्यधिक होने से क्या दिक्कत हो सकता है, अगर इसका डाउन जितना रहना चाहिए उससे कम होता है तो क्या हो सकता है। ये दोनों कंडीशन में हार्ट के अंदर में पैथोलॉजी डेवलप कर सकता है। इसलिए मैंने दोनों को आपको कलेक्टिवली डिफरेंस करके मैंने बता दिया कि अगर आपसे ये पूछा जाता है तो आप आसानी से इसको, फर्स्ट साउंड क्या होता है जिसको लव बोलते हैं, सेकंड साउंड क्या होता है डब बोलते हैं, इसीलिए इसमें क्या डिफरेंस है और क्या इसका सिम्टम एंड साइन है, जिससे कि हम बाय द हेल्प ऑफ, चूँकि ये तो डायरेक्ट आप देख नहीं सकते हैं, ये तो मेडिकल इक्विपमेंट से कहीं देख सकते हैं, वो स्टेथोस्कोप है जिसके सहारे इसको हम लोग ये करते हैं। थैंक यू।